क्या आपको ये पता है आपका रिमोट कंट्रोलर पे कोई भी एरर शो ना करे फिर भी आपके ड्रोन में प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि आज की इस केस में ये DJI का एयर 3 ड्रोन है जिसको आर्मिंग करने के बाद इसके गिम्बल से नॉइज आती है। तो चलो इसको ओपन करते हैं, ओपन करके इसको रिपेयर करते हैं। चलो अभी ड्रोन को ओपन करने की प्रोसेस चालू करते हैं। पहले तो हमने ड्रोन का गिम्बल बाहर निकाला, गिम्बल बाहर निकाल के उसको सर्विसिंग किया और रिपेयर किया। अभी रिपेयर करने के बाद आप रिजल्ट देख सकते हो। जैसे मैं आर्मिंग कर रहा हूँ गिम्बल से कोई नॉइज नहीं आ रही है। ड्रोन तो रिपेयर करके रेडी हो गया है। चलो अभी इसकी टेस्ट फ्लाइट लेते हैं। ड्रोन में तो अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ड्रोन एकदम ओके फ्लाई कर रहा है। अगर आपको भी कोई ड्रोन रिपेयर करना होगा तो आप हमारे पास कांटेक्ट कर सकते हैं। ड्रोन रिपेयर सर्विस पुणे।